पांचवे एपिसोड के हमारे गेस्ट हैं, वो हैं विराट कोहली. नाउ फॉर मी ही इज द मोस्ट फॉलोड एंड लव्ड पर्सनालिटी इन आवर कंट्री बिकॉज ऑफ द स्पोर्ट्स ही प्लेज, बिकॉज ऑफ द वे ही प्लेज, बिकॉज ऑफ द वे ही बैट्स, बिकॉज ऑफ हिज टैलेंट, बिकॉज ऑफ हिज एटीट्यूड एंड एग्रेशन ऑन द पिच, बिकॉज ऑफ बीइंग अ गुड एग्जाम्पल. एवरीवन इन द कंट्री वांट्स टू नो अबाउट हिम, वांट्स टू नो एज मच एज पॉसिबल अबाउट हिम. And that's why he is so much loved and followed. Now, why I'm saying this is because I want to excuse myself from going to the whole page of his achievements. Talking about achievements, there is no sporting award in our country which he hasn't won. Man of the matches, man of the series, tournaments, being a good example, batting records, already broken so many, makes his own. To be honest, he is on track of breaking almost all the records, all the batting records that ever was. Now, this is why he's so much loved and everyone follows him. And of course, I too love him for these reasons, but I will give you two reasons why I'm a fan. I'm a fan because growing up, we were all Sachin Tendulkar fan, all of us. And then when he retired, at the same time, I had my own profession. So we stopped watching cricket. I completely stopped watching cricket. I used to listen to news and keep a track of what the Indian team is doing, but I didn't watch cricket. And then we heard about Virat Kohli 10, 11, 12 years back. He did well here and there. And I thought, new kid doing well. And then 100. And then again 100. And then again 100. Again wins a game. Again. And that is the reason why I got back to cricket. I just wanted to find out who this guy is. And when I started watching him, and again, and again, and again, with his talent. And with the way he plays, he brought me back to cricket. Now, even with my busy schedule, I take out time to watch him. And the second reason why I'm a fan is, this guy is unbelievable when it comes to giving his best. I know him personally and I call him my friend. There is no stone unturned when it comes to giving his best. Be it his diet, his recovery, or giving everything that he has on the pitch. And that's why I'm his fan. So today on 11 on 10, I've come with 10 questions that I wanted to ask. I hope with these answers, the fans can learn a little bit more about him, because, I mean, you guys know almost everything about him. And more importantly, I hope the captain of the Indian cricket team enjoys his time and loves the question. So without further ado, वक्त जाया नहीं करते हुए मैं ट्राई करता हूं कप्तान साहब को ढूंढने की और उनको लाइव में लाने की. How are you? I'm good. How are you? I'm good, man. I'm good. Good to First see of you. All, champ. Yeah, same here. Thank you so much for doing this. Yeah. No, it's a pleasure. It's a pleasure. We keep talking and keep fooling around. So why not have some fun with our fans? yeah. Exactly. So before we start, आपने देखा बचपन में जब वो मम्मियां नहा धो के तैयार करती थी बाल एक तरफ और सिर्फ और चलो जाओ तेल लगाकर. तो आज मैं तैयार हो रहा था, मेरी बीवी कहती खड़ी हो, मैं खड़ा. तो इसलिए ऐसा है. लॉट ऑफ पीपल आस्क मी व्हाट्स द रीजन ऑफ माय हेयर स्टाइल. दिस इज द रीजन. सो स्वीट. बहुत दिन मुझे भी याद है. वेरी गुड. All well, just finished training, just in time. आपने time दिया हुआ था. मैंने कहा late नहीं करना, skipper को late नहीं कर सकते. बस पहुंच गए अभी, just finished training. Just doing a little bit every day. You know how it is. You can relax, but you can never really, you know, go out of shape or off the path that you're on. So yeah, I know that you do it as well. We both try and
keep up to it, because eventually we have to get back to responsibility and, you know, just guiding our visions for our respective environment. So yeah, it's fun. It's fun. And how is the family in family Mumbai and in Delhi? Yeah. Yes. All good. Anushka is very well. Family in Delhi is also fine. They're all healthy and safe. Obviously, situation is a bit more tricky here. But yeah, we are safe. We are indoors. No real interaction with anyone outside. ठीक है, अच्छा चल रहा है. So far so good. Bangalore is fine. It is. We are actually in the green zone. But I think government ने advice दिया है कि बाहर ना निकले. So we're trying to stay at home. We're still waiting for everything to be fine and then only go out. Okay. Yeah. That's nice. So ये जो series है, champ. I bring 10 questions. And I try my best to not be repetitive. But मैं 3 दिन से आपके इंटरव्यू देख रहा हूँ. इंसानों ने आपको जितना पूछना था, चाहे आपके दाढ़ी के बारे में हो, आपके लाइफ के बारे में हो, आपके कोई सवाल छोड़ा ही नहीं. तो मैं लगा हुआ हूँ सवाल पूछने के लिए. एंड बिफोर आई स्टार्ट, मैंने आपका इंटरव्यू देखा जहां आपने एक इंटरव्यूअर को पूछा कि गो एंड चेक योर फैक्ट्स एंड देन आस्क मी. हाँ, थोड़ा नाराज होते हुए. तो मैं आपको बोल दूं कि ये जो क्वेश्चन बनाए सिर्फ मैं अकेला नहीं हूँ. तो अगर नाराजगी आई मैं नाम भेज दूं जो जो लगे हुए थे सवाल बनाने में. आपको तो मैं बाद में मैसेज भी कर सकता हूँ ना. आपको तो मैसेज भी इसलिए वो लोग तो पूछ के. लेकिन मैं उनका नाम भी नहीं, मैं उनका नाम भेज दूंगा आपको जिन्होंने सवाल बनाए. ये अगर आपको लगे क्या है और ऐसी मूड आ गई आगे सवाल पूछने के लिए, मैं नाम भेज दूंगा. Let's start. Okay, okay. So the first thing that I want to ask you, Virat, is the first thing that I want to ask you, Virat, is money was always a fight growing up in my household, and I know for a fact it was almost the same at your house also. Now, what was the amazing moment when you realized that you can make money doing what you love? Because not many people have that. Pretty similar, I guess. माहौल बहुत सेम था. एक मिडिल क्लास फैमिली में आपका एक लिमिटेड रिसोर्सेज होते हैं. प्लस मुझे याद है मैंने अपने फादर को बोला कि यू नो आई थिंक आई प्ले वेल, आई लव द स्पोर्ट. एंड मेरे दोस्तों ने भी बोला कि he's good enough, you should make him learn professionally. तो वो गए अकेडमी में एनरोल कर दिया. उसके बाद the initial challenges were you know, monthly academy fee, apna gear khareedne ka saman khareedne ka paisa. Then eventually what happened was when I played state cricket pehli baar, tab per match paise milne shuru hue. Acha. So that's when I thought ki yaar, if you keep going up, you know, you will obviously make a career out of this at some stage, because you are totally committing your life to it. And my only aim was ki I have to give everything that I have. Uske baad I will see ki agar career ban gaya hai ki nahi. You know, but mujhe aisa kabhi doubt nahi hua ki agar ye nahi karunga to kya karunga. Clarity thi ki yehi karna hai. And I went ahead with it. Fir state cricket khelte, when I ended up playing under 19 India, that's when I thought ki, you know, okay, because the first tour fee was a decent amount, like a big amount at that age for me. I was 16 when I played my first under 19 tour, and that was to England. So, wo jo tour fee mila, uske baad my father opened an account for me, jaake joint account khulwaya. To tab mujhe thoda realize hua ki yaar, nahi, ye mera thoda path idhar ja sakta hai as an individual. You know, I can really, really make this into my career, and you know, it's everything is going to unfold well if I just keep working hard. तो वहां से आई थिंक वो जो पहला टूर था वहां से मुझे थोड़ी मोटिवेशन मिली इसकी कि यार इट इज नॉट गोइंग टू बी अ वेस्ट ऑफ माय टाइम. यू नो, व्हाटएवर मेहनत आई हैव डन, इफ आई कीप गोइंग फॉरवर्ड एवरीथिंग विल बी टेकन केयर ऑफ. तो जो स्कूटर में डैड ले जाते थे, पहले तो आप छोटे थे बोल के आपको लेके गए. जब आप इतने बड़े हो गए कि आप बस में हांड सको, तब भी वो जाते थे या आपको छोड़ देते थे बस में कि चलो निकलो बस में? नहीं, मैंने ट्रेवल करना शुरू कर दिया था. मैं बसों में जाता था. पास एकेडमी पास थी तो रिक्शा में चले गए. साइकिल भी थी मेरी, साइकिल में पीछे वो कैरियर बोलते हैं ना, उसको क्या बोलते हैं, मटका, कैरियर में किड बैग उसके, और फिर उस पे जाता था.
फिर बाद में वो डफल बैग ले लिया जिसमें वो बैट साइड में डाले होते हैं, तो उसपे भी जाता था। बट अकाउंट तो ऑब्वियसली खोलने के लिए साथ में ले जाएंगे, तो स्कूटर पे लेके जाते थे मोस्टली, जो पास की जगह होती थी। बट कभी कभी मैचेस पे छोड़ देते थे, बिकॉज जब कोटला में मैचेस होते थे ही यूज्ड टू प्रैक्टिस एट हाई कोर्ट। ओके, ही वाज प्रैक्टिस, आई मीन ही वाज अ लॉयर, और उनका जो रोज का काम था हाई कोर्ट में था, ही हैड अ चेंबर। सो वहां पे कोटला पास में था, तो मुझे छोड़ देते थे वहां पे गाड़ी में कभी कभी, वरना बस ऑटो ये सब तो रेगुलर था, या किसी और से लिफ्ट मांग लेनी, ये सब चलता रहता था। डीटीसी में पास था या टिकट नहीं लेना है, बाद में देखी जाएगी अगर पकड़े गए तो। नहीं, मैंने ऐसा कभी कुछ नहीं किया, हमारी शक्ल ऐसी नहीं थी कि हमें कोई देख के सीरियसली लेता ही नहीं था। हम स्टाफ बोलते थे तो पकड़ लेते थे। हमें ऐसे, अब वो पर्सनैलिटी होनी चाहिए ना, पर्सनैलिटी होनी चाहिए कि बोले क्या है स्टाफ है, बोले किसका स्टाफ है। फिर एक बार बोला मैंने, मैं बस से निकल गया, वो उसने मेरे को ऐसे सवाल पूछा कि साला उसने बिलीव ही नहीं किया मुझे, मैं उतर गया बस से, मैंने कहा भाई भागो यहाँ से। तो मैं कभी नहीं यूज कर पाया, नहीं मैंने देखा बहुत है होते हुए, उन लड़कों की अलग ही और कॉन्फिडेंस होता था यार उनसे, वापस काउंटर सवाल नहीं होता ना, इसलिए वो चले जाते फिर। मैं करता था, मैं डीटीसी पे टिकट लेता था, हाँ। तो उस टाइम पे अगर पकड़े गए तो 20 रुपए फाइन था। तो मेरे घर से मुझे मिलते थे 20 रुपए, हाँ। तो मैं सोचता था जब पकड़े जाओगे तो 20 रुपए दे दूंगा, या तो भागूंगा, हाँ। या 20 रुपए दे दूंगा। बहुत दिन चलता गया, एक बार पकड़ा गया 20 रुपए दे दिए, फिर उन्होंने क्या किया, बढ़ाके कर दिया 50 रुपए। अच्छा, आप तो मुश्किल हो गया, आप टिकट लेनी पड़ेगी। यार वो टाइम था यार। मुझे एक बार याद है, ये बस वाला इंसिडेंट होता था हमारी, लो जी चहल यहाँ भी आ गए, हेलो भैया फ्रॉम होम, ये नहीं मानेगा। अबे भाई मान जा भाई, तुझे हर जगह घुसना है, कोई बात कर रहा हो बीच में इसका कमेंट जरूर आए। अद्दी हुई भाई, ये जिस दिन ये चीजें नॉर्मल हुई ना, ये भागता ही दिखेगा रोडों पे, इसके घर नहीं आना वापस, ये भागेगा सिर्फ टिकटॉक ऑन करके। अरे मैंने इसका एक वीडियो देखा, बिकॉज आई वाज कॉलिंग हिम टू गेट सम स्टफ अबाउट यू, मैंने इसका वीडियो देखा, कह रहा है कि मैं घर में नहीं आऊंगा, मैं होटल में रहूंगा, अब जब मैं खुलेगा मैं बाहर ही बाहर आऊंगा, मैं घर में नहीं आऊंगा। इसका काम हो गया, इसके तारे वारे हिल गए, कोई अंदर की शॉर्ट सर्किट हुआ इसको। तो मैं आपको बता रहा था कि हमारी सोसाइटी जो थी जहाँ रहते थे हम, सामने उसके छबील लगती थी। छबील मतलब, छबील मतलब इट्स अ गैदरिंग वेयर एवरीवन कम्स टुगेदर, देयर आर अ लॉट ऑफ थिंग्स। नहीं नहीं नहीं, वो गुरुपुरब के टाइम पे बेसिकली प्रसाद बनता है, और रूह अफजा वाला वो दूध के साथ मिला के वो ड्रिंक बनती है, ठीक है, सबको रोड पे पिलाते हैं। हाँ हाँ, छोले पूरी हलवा वाला होता है, वो रोड पे मिल रहा होता है, तो बेचारे जो साइकिल पे जा रहे होते हैं, गर्मी है, रिक्शा वाले, उनको सबको फीड किया जाता है लंगर टाइम। तो उसमें होता क्या था, बसें निकलती हैं, तो बसें भी धीरे होती हैं, प्यास लगी होती है लोगों को, तो मैं वहां पे छबील पिलाता था, मुझे बहुत मजा आता था। तो छबील भर के मैं, आपने ट्रे पकड़ी हुई है, उसमें ग्लास है, चढ़ गए आप। एक बार क्या हुआ, खाली बस में भीड़ इतनी थी, अब मैंने पहले, और मैंने दिक्कत क्या हुई, मैंने गलती क्या कर दी, पहले मैंने ड्राइवर को पिला दिया, अब जैसे ही उसने पिया, उसने कहा बाहर में जा सारे, उसने अपना काम शुरू कर दिया, उसने बस चलानी शुरू कर दी। अब मैं छबील पिलाते चार स्टॉप आगे छोड़ा, 3 किलोमीटर आगे वहां से वाला भागते आ रहा हूं मैं। क्या जग खाली हो गए मेरे, किसने ग्लास नहीं दिए, ट्रे इधर ग्लास उधर, बड़े बसों में बड़े काम है बेटा। मैं भी बस में बहुत हांडा हूँ यार, मैं भी डैड साइकिल में छोड़ते थे बस स्टॉप पे, हाँ, वहां से अपना बस पकड़ा, हाँ। और मैं रहता था दिल्ली कैंट में, अच्छा। जहाँ पर नेहरा बाजी का घर है, बहुत पास सदर बाजार की, सदर बाजार ना, हाँ। तो, वहां से धौलक हो गया, धौलक वहां से गाड़ी चेंज की, मुनिरका पकड़ी और चला गया छत्रसाल स्टेडियम, अच्छा, प्रैक्टिस करके फिर स्कूल गया, फिर स्कूल से वापस आया। मैंने बड़े बहुत मजा ही से बहुत मजा करता था। सो I know we are enjoying this, but if I have to ask you, how important was the role of your father in giving that confidence when you're growing up to be as a cricketer? Yeah, my father was very clear ki padhai mein unka, obviously unka focus padhai mein tha, but he was very clear ki you have to study along with playing, and only and only when you can say ki I am 200% confident that I am going to be able to make a career out of this, only then will you solely focus on just doing one thing. But till that time I wanted to work hard in both. So uske baad jab results obviously aane shuru hue, and you know under 19 tours happened, and then he saw ki cricket zyada ho raha hai,
ही स्टॉप सेइंग एनीथिंग टू मी बिकॉज लोगों से भी सुनते थे, कोच से फीडबैक आता था, तो उन्होंने बोला यार कि ये चांस देना चाहिए. तो सपोर्ट मुझे काफी मिला. प्लस दूसरी बात ये थी कि आई हैव मेंशनड इट बिफोर आल्सो कि एक समय ऐसे था स्टेट क्रिकेट में, यू नो, बहुत लेफ्ट राइट ये वो सब बहुत चीजें होती है, यू नो, मेनी फैक्टर्स हैपन वेयर थिंग्स आर नॉट फेयर. आई वुड जस्ट पुट इट लाइक दैट, आई वुडंट गो एलैबोरेट इट टू मच. तो वहां पे एक अपॉर्चुनिटी था जहां पे ऑब्वियसली अ सर्टेन समवन चोज टू, यू नो, स्टेप आउट ऑफ द रूल्स एंड से कि ये सिनारियो है, आपको अगर सिलेक्शन तो मेरिट का कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन थोड़ा एक्स्ट्रा कुछ करना पड़ेगा. सो ही अंडरस्टूड एंड ही इज अ गाय हु स्टडीड, मतलब वो स्ट्रीट लाइट के नीचे पड़े हैं, वैसा हाल था उनके घर में. वहां से उन्होंने मेहनत करके लॉयर बने, मर्चेंट नेवी में भी काम किया उससे पहले. तो मेहनत जिसने करी है उसको समझ ही नहीं आती है लैंग्वेज. ही डिडंट अंडरस्टैंड कि क्या है कि यहाँ कर दो वहां कर दो. ही सेड टू माय कोच कि अपने मेरिट पे खेल जाएगा तो बहुत है, वरना हमें नहीं खिलाना, ये सब मैं नहीं करूंगा. मेरा सिलेक्शन नहीं हुआ, मैं बहुत रोया. मैं, यू नो, आई वाज ब्रोकन, बट दैट टॉट मी समथिंग दैट बॉस ये दुनिया ऐसे चलती है, अगर आगे बढ़ना है तो वो करो जो कोई नहीं कर रहा. तो दैट लेसन ही गेव मी बिकॉज यू कैन ओनली रिलाई ऑन योर हार्डवर्क एंड दैट आई सॉ फ्रॉम माई फादर हु मेड अ लिविंग मेड अ लाइफ फॉर हिमसेल्फ एंड गेव मी द राइट टीचिंग बाय एक्शंस. बोलना बहुत आसान होता है. Those little things na put the right kind of attitude in me ki nahi mehnat se aage badhna hai. So I think that impact from him was huge. And obviously giving free, middle class family mein kya hota hai, aap ek certain mindset ho sakta hai ki nahi yaar aap focus karo, ek job honi chahiye, you know, that is fair, but to have the courage to say nahi, acha isko karne do for a while. I think that is all you can ask for as a child. So he gave me that for sure. So champ, I'm sure you miss him almost every day in your life, but was there a moment aapko laga ki yaar kaash aaj mere dad hote aur wo dekhte ki main ye achieve kiya ya yahan pahuncha. Is there any moment that you thought I really wish my father could see this, because he was there in the times when I was growing up, he could see a little bit of Virat Kohli becoming Virat Kohli, but today when I've achieved so much, not to show off, but just a feeling that I wish he could see what he was trying to build. Was there any moment? And I'm sorry if I'm making you emotional. No, not at all. I mean, it is what it is. I mean, I accepted it immediately when things happened, and obviously I went to play the morning that it happened. Uske baad se yaar, realize until something big happens in your life, you sort of. True. I was 18 and utni maturity nahi hoti aapke andar ki aap roz baith ke socho ki, you know, kya ho gaya, because you also focusing on what you need to do in your life and, you know, you need to move forward. So I kept doing that, but when I played for India, when things started, you know, going well, I started thinking, yaar, ki what is it really that I could have done which meant something? And the only thing that keeps coming to my mind and to my heart regularly is ki, you know, whatever my father did for our family, for me, for, you know, all the brothers and sisters, children, for my mother, everything, for his side of the family, sabko samalna and all that, the only thing I could have done for him was give him a life of, you know, great retirement and just relax. You don't need to do anything. So jab aapki puri zindagi karne mein nikal jaye, and, you know, then someone from your family goes up to achieve something, jisse aap, you know, all that mehnat, you feel like, yaar, I really feel grateful to God ki, yaar, whatever I did, you know, I somehow feel justification or gratitude from God. तो मुझे ऐसा लगता है कि और आप कुछ नहीं कर सकते अपने पेरेंट्स के लिए. यू कैन गो स्पेंड टाइम विद देम, बट दीज आर द थिंग्स यू कैन डू कि उनको एक कंफर्टेबल लाइफ मिले, यू नो, कोई टेंशन ना हो. तो वो एक मुझे एक चीज रेगुलरली लगती है कि यार वो अगर मैं दे सकता हूँ उनको आज की डेट में, तो दैट्स द बिगेस्ट, यू नो, गिफ्ट आई कुड हैव गिवन हिम बैक. ट्रू. या एंड आई एम सॉरी आई आस्क्ड यू दिस, विराट. नहीं, इट्स फाइन. आई मीन, आई रिमेंबर हिम इन पॉजिटिविटी. आई नेवर फील लाइक, you know, I feel sad or emotional or something. Sometimes you miss him in an emotional way, but I always think positive, kyunki that incident to me was a blessing in my life. Us umar mein aisa kuch hona jahan aap apna focus kho sakte ho, jahan pe aapko samajh nahi aayi ki aapki priority kya hai, wahan pe wo incident mere liye aisa ho gaya ki yaar I have no other option in life, you know, I have to keep going on this path. So yeah, I remember him well. That's well said.
चलो फ्रॉम दैट नोट टू अ हैप्पी नोट, माय सेकंड क्वेश्चन टू यू इज, हम दोनों 90 के दशक में बड़े हुए हैं, एंड ऑफ कोर्स मिडिल क्लास फैमिली अगेन. सो जो चीजें मुझे याद है वो है देख बाय देख थर्सडे को, फॉलोड बाय जबान संभाल के, एंड देन अलिफ लैला, एंड देन चंद्रकांता, एंड देन नया नुक्कड़ ट्यूजडे को, विक्रम बेताल. So, विक्रम बेताल, ओहो तू फिर बोला, मैं फिर उड़ा. मेरे को लगता था कि हर दिन क्यों बोलता है ये यार, ये मेरे को बहुत याद आता है टाइम यार, अनबिलीवेबल. 90s का टाइम था, नटराज पेंसिल की एड, मतलब ये सब वापस नहीं आ सकता. वो फैंटम सिगरेट का टॉनिक सिंकारा, हम दर का टॉनिक सिंकारा, किसमी बार खरीद फैंटम की सिगरेट खानी, ये सब नहीं, ये सब वापस नहीं आ सकता. सिप्सी पीनी, एक एक रुपए वाली. संडे को जाते थे हम क्रिकेट खेलते, 25-30 सिप्सी लेके आनी हमने ठंडी ठंडी. क्रिकेट खेलने के बाद वहां ग्राउंड पे बैठ के सिप्सी पियो, फिर अकेडमी के बाद छोले भटूरे खाओ निकल के. अरे वो वक्त ही अलग था, कमाल. तो ऐसी कौन सी चीज है उस 90s की, छोटी भी चीज होती जो कि आपकी अब लाइफ में भी आप उसको रखते हो, सम स्मॉल थिंग दैट यू पिक्ड अप एज अ मिडिल क्लास फैमिली व्हिच यू स्टिल हैव इट इन यू, बिकॉज़ नाउ द लाइफ इज कंप्लीटली डिफरेंट फ्रॉम व्हाट विराट कोहली वाज देन to now where he can get whatever he wants. What is the one thing that has stayed with you, or two things, or many things that have stayed with you as a... Yeah, I think the... वो एक कहावत होती है ना, you should never forget where you came from. तो मेरे जो बचपन निकला है एक एक सोसाइटी में रहने का, वेस्ट पंजाबी बाग में, प्रॉपर टिपिकल वेस्ट दिल्ली माहौल में एक रहने का, वहां से एक ही चीज मुझे सीखने को मिली कि जब भी मैं किसी बंदे से मिलता हूँ ना वहां के, आई स्पीक द सेम लैंग्वेज आई स्पोक टू देम इन दैट टाइम, एंड दैट टू मी इज द बिगेस्ट मार्कर दैट यू आर नेवर अवे फ्रॉम हु यू आर. अभी सडनली अगर कोई मेरे को बचपन का मेरा कोई जानने वाला मिल जाए, मेरा एक बचपन का दोस्त था राइट, तो मैं उससे अभी भी जब बात करता हूँ या मिलता हूँ ना, मैं उससे ऐसे मिलता हूँ जैसे अभी क्रिकेट खेल के आए और अभी घर गए और ये अगले दिन मिल रहे हैं. तो मैं ऐसे नहीं बोलता bro, how are you, how's life, how are you doing, main aise baat karta hu usse. No, mujhe pata hai, mujhe pata hai, I don't suddenly become posh with him because to me living life khul ke is the only way to live. Aur aapko jo andar se feel ho raha hai na ki yaar mujhe logo se aise interact karna hai, aap waise interact karo, wo ek wo, I don't believe in having a, you know, a layer on top of your behavior to feel very sophisticated, yeah, you know, come across very balanced, wo apne aap ho jata hai. Where you are in a place to talk about something which, you know, is serious, it means something, obviously you won't talk like, abhi bhai batao tere ko kya ho gaya, pata hai, fir tere ko na aise karna chahiye, obviously you will have, you know, you'll be more articulate, you'll explain it well, but jahan pe you are yourself, you should be yourself. Aur main sabse aise baat karta hu, like jisse bhi main close hu, ab hum bata nahi sakte hum kya baatein karte, lekin aapko pata hi hai. No, I'll tell you why मैं सवाल लेके आया, because दो दिन पहले क्या हुआ कि हमारा टूथपेस्ट खत्म हो गया. तो मेरे हिसाब से खत्म हो गया, तो मैंने तो फेंकने वाला था. तो मेरी बीवी कहती इधर लेके आओ, इधर लेके आओ, उसने कहते फोल्ड किया उसको, पूरा दबाया. Guys, कि how it was in my house, कि पहले पूरा वो निचोड़ना है, उसको फोल्ड करना है, और अगर तंगी चल रही है तो काटना भी है. बिल्कुल सर, फेंकने की बात चांस ही नहीं है, फेंक कैसे सकते हो आप. हम आज तक, हम वो शावर जेल में पानी इतनी सी रह जाती है जो नीचे, उसमें हम पहले पानी डाल के घोलते हैं, उसका लिक्विड डालते हैं भाई साहब, अभी तक बिल्कुल साफ दिखना चाहिए अंदर से, जो पानी के लिए यूज करने टाइप हो जाए ना, तब तक नहीं फेंकते हम. सेम चीज है, मेरे को रुका गया, अरे वो डस्टबिन में फेंक देता मैंने, वो पेस्ट निकाला मैडम ने, बोला भाई इसको निचोड़ो, इसमें बहुत बचा अभी भी. एंड देन यू रियलाइज कि दिस वाज नॉर्मल इन द हाउस, यू नो, दिस इज हाउ इट वाज. यार हम नाली से, मैं सवाल लेके आया पॉलिटिक्स, एग्जैक्टली आप कह रहे हो हम नाली से बॉल निकाल ले, मैंने भी, या फिर वो दो डंडे, मैंने भी बहुत नाली से बॉल निकाला है, दो डंडियों से. द बेस्ट था दो होते थे, ये कहता डाल दे, अबे नहीं यार, अबे डाल दे, कोई नहीं देख रहा, मैं किसी को बताऊंगा, डाल दे. बहुत बहुत मजा आता था सोसाइटी में ना. और क्या होता है कि इतनी सारी स्किल्स आप सीख लेते हो, एक माहौल ऐसा होता है,
क्रिकेट आप खेल रहे हो या कोई भी, मेरा एक्चुअली जो बचपन का दोस्त है, सबसे अच्छा दोस्त जो मेरा था उस टाइम पे, अभी भी मैं उससे टच में हूँ, वो बैडमिंटन खेलता था, वो स्टेट चैंपियन था. तो हम कोर्ट कैसे बनाते थे, वो स्ट्रिप्स आती थी कपड़े की, रोल आते थे बड़े बड़े, उसको लेके आना उसमें, यू नो वो हैलोजन लैंप्स लगाना, दो पोल बनवा के लाने, वेल्डिंग वाले से वेल्डिंग करा के नेट लाना. तो ये जो एक स्किल होता है ना कि आपने कुछ कुछ आपके पास नहीं है, आपने कुछ क्रिएट करना है आपके आसपास के रिसोर्सेस से, तो वो पैसे जोड़ने पहले, ये सामान खरीदना, फिर उसका कोर्ट बनाना, दुआ भी करना कि हवा ना आए आज, आज हवा चलनी चाहिए. हाँ बिल्कुल, ये इंपॉर्टेंट था. और जिस दिन हवा नहीं चल रही तो 12:30-1 तक बैडमिंटन हो रही है और लगे हुए साइड में माहौल होता है, सारे आ जाते थे नीचे, क्राउड भी हो जाती है और मजा आ रहा है, मजा चल रहा है. सो दोज वर द डेज, लाइक वो चीजें बहुत मुझे याद आती है. बैल्कनी में किसी की बॉल चली गई, उस घर में कोई रहता नहीं, तो आप पूछोगे थोड़ा ना जाके, पाइप से चढ़ गए दो दो फ्लोर, कोई डर नहीं होता था, पाइप से चढ़ गए सेकंड फ्लोर की बैल्कनी में, वहां से बॉल लेके आ गए. ये सब चीजें बहुत मेरे को, दोज थिंग्स विल ऑलवेज एंड ऑलवेज बी वेरी वेरी डियर टू मी. You know, to be honest, when I was growing up, I have played more cricket. Haan. Because I was a norm, because you can... ऐसे ही माहौल था. थोड़ी बैटिंग लग गई, थोड़े पैसे जीतने का मन कर दिया. और इसमें ये नॉलियों में से बॉल उठाना, कांचे तोड़ देनी, फिर आंटियां घर पे आ गई, फिर सही ताबड़तोड़ लड़ाई हो रही घर पे, मॉम पेल गई उसके बाद, ये नॉर्मल था. हाँ, मैं वो लड़का था जिसको, जो हमेशा एंड में बचा होता था डांट खाने के लिए. सारे बाहर जाते थे, उनको पता था इसको कीड़ा है क्रिकेट का, बैट बॉल लेके आएगा, मतलब फंसता मैं ही था हमेशा. ओके, ऑन दैट नोट, माय थर्ड क्वेश्चन टू यू इज, वेयर वर यू एग्जैक्टली व्हेन आमिर सोहेल हिट प्रशांत फॉर अ फोर, ट्रैश टॉक्ड एंड देन सॉ हिज ऑफ स्टंप सेंड फॉर अ कार्टव्हील राइट द नेक्स्ट बॉल, वेयर वर यू? दिस इज एन आइकॉनिक मोमेंट, एवरीवन नोज अबाउट इट. I was at home. Obviously, iconic moment. मतलब मैं वैसी celebration करी थी जैसे मैं आज करता हूँ. मुझे लग exactly. वो जो bold है ना, उससे ज़्यादा satisfying clean bold हमारे लिए तो history of cricket में कहीं भी नहीं है. Exactly. हम तो नीचे जाकर iconic, वो सबसे iconic. हाँ, हमने क्या किया, हम नीचे जाते थे, एक बनता था आमिर सोहेल, एक बंदा प्रसाद और विकेट, सब दबा के गालियां दे रहे हैं, खुश हो रहे हैं वहां पर कि विकेट ले लिया. इतनी बार इनाट किया हमने वो सीन. क्लास, वो दिन नहीं भूलेंगे. चाहे, आई मीन, इफ यू आर अ क्रिकेट फैन और नॉट, इफ यू वॉच स्पोर्ट्स और नॉट, बट आई थिंक दैट डे लॉट ऑफ पीपल इन इंडिया वुड नॉट फॉरगेट. दैट वाज सच अ मोमेंट. नो चांस. अमेजिंग, अमेजिंग. दोज मेमोरीज आर गोल्डन मेमोरीज. अमेजिंग टाइम्स. दोज मैचेस इन शारजा जो हम देखते थे, वो नहीं वापस आ सकते. यू नो, इवन फुटबॉल, आई रिमेंबर इन द 2000s, एवरीथिंग ऑफ दैट टाइम, 90s, लेट 90s, 2000s, वो और ही अलग था. मैं, आई वॉज अ बिग मैड्रिड फैन इवन देन, आई एम अ बिग क्रिस्टियानो फैन, बट वो बाद में डेवलप हुआ. बट मैड्रिड, दैट यू नो व्हाइट किट फॉर मी वॉज जस्ट समथिंग मैजिकल. वो मैचेस देखने, यू नो, बेकम, रोनाल्डो, जिडान, फीगो, वो जो माहौल था ना, एंड दैट लेवल ऑफ फुटबॉल वॉज समथिंग एल्स. दोज मेमोरीज विल नेवर गो अवे. लाइक आपने अभी डॉक्यूमेंट्री, आई डोंट नो इफ यू हैव सीन लास्ट डांस. The documentary might have been. मैंने, मतलब है तो outstanding. अगर खराब भी होती ना, मैं सिर्फ footage के ऊपर ही देख जाता. True. क्योंकि वो मेरे memory में ऐसी बैठी हुई है. Just magical times. And I'm sure it's like that for everyone, you know, who grow up in their times. But for us, 90s will always be very, very special. I agree. Yeah, it was, man. It was. Yeah. And if people haven't watched The Last Dance, we haven't got paid to say this, but please go and watch it. Wow. It's amazing. Wow. Yeah. Only one word. Wow. Yeah. बेवकूफिया की, पर जो हम स्पोर्ट्स में थे वो अपने बेवकूफी को एक नॉच हायर ले गए. सिंपल. ऐसे कुछ दिन याद आता आपको जहां आप लगे कि यार मैं क्या कर रहा था यार, मतलब इतनी बड़ी बेवकूफी कैसे कर रहा था? समथिंग दैट वॉज मे बी डेंजरस और मे बी स्टूपिड एंड
थैंक गॉड यू गॉट सेव्ड, बट समथिंग व्हिच यू थॉट नाउ, व्हिच यू थिंक नाउ कि यार मैं क्या करने की कोशिश कर रहा था यार ये, यू नो, वर यू ऑलवेज राइट एंड यू डिडंट रीच दैट लेवल? क्या बात कर रहे हो, बड़े हो रहे थे क्या? हम भी बड़े ही हो रहे हैं अभी भी, हो क्या रहे थे? हम बहुत बड़े हो गए, अभी भी हो ही रहे हैं. इनको थोड़ी ना पता हम कैसी बातें करते हैं. नहीं, having said that, मुझे याद है एक इंसिडेंट जहाँ पे आई वॉज वेरी स्टूपिड वॉज 15 अगस्त के टाइम. इट वॉज 13th August. और वो जो टाइम होता है, एवरी फेस्टिवल बाय द वे इज मैजिकल. When you're living in a society, festival का बात ही कुछ और है, क्योंकि लोग आएंगे आएंगे, दोस्त आएंगे आएंगे, आप अकेले हो गए नहीं. True. वो 15 अगस्त वाला टाइम तो सुबह 6 बजे बैठ के करने मैंने बांधने, पतंगे मैंने तैयार करनी, मांझा पड़ा हुआ है, सद्दी के ऊपर लगा हुआ है. मैं प्रॉपर भाषा में बोलूंगा, ठीक है? ऐसा नहीं बोलूंगा लड्डू ऊपर और ये जिनको समझ में आया, जिनको नहीं समझ में आया बाहर में जाओ, चलो. हाँ, वो सद्दी के ऊपर मांझा लगा हुआ है, चरकड़ी लपेट रहे हैं, ठीक है, लेके गए हम. तो अब मेरे को शौक क्या था, मैं लड़कों के साथ, ठीक है, क्योंकि मेरे को मजा आता था, वो तेज बोलिंग वगैरह करते थे. अब मुझे पतंग उड़ाने का भी उनके साथ शौक था, तो मुझे क्या जॉब दिया जाता था कि हम उड़ाएंगे तू लूट, साला मुझे डंडा पकड़ा देते थे लंबा और कहते थे पीछे से बार बार तू वो लूट. हाँ, तो अब लूटते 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 क्या हुआ कि भाग रहे पतंग के पीछे भाग रहे हैं, तो हमारी ना सोसाइटी में छते जुड़ी हुई थी, तो क्या कैसा मतलब वो टेरेस जुड़ी हुई है, ठीक है, उसके बाद बीच में आपका स्टेयर्स है, फिर अगली बिल्डिंग की 2 टेरेस फिर जुड़ी हुई है, फिर बीच में स्टेयर्स है और उसके अगली वाली जो है उसके आगे जुड़ा नहीं हुआ, तो दैट वाज अ लॉन्ग स्ट्रेच, तो यू कुड रन थ्रू डोर्स. हाँ, टेरेस पे टेरेस यू कुड रन फॉर 3-4 टेरेसेस. तो भागते भागते पतंग लूटने के जब बारी आई, तो मैं भाग रहा हूँ, देख रहा हूँ पतंग को, तो मेरे दोस्त ने रियलाइज कर लिया कि आगे इसके टेरेस नहीं है, यू नो, तो मैं उस पे भी चढ़ गया था मैं टापने के लिए, तो उसने मुझे पकड़ लिया पीछे से. आगे था नहीं कुछ, छत से सीधा, मतलब क्या आपने काम हुए? उस भाई का नाम क्या है? नहीं, भाई का नहीं, मेरा दोस्त था वही. उस भाई का नाम क्या है? अपने भाई का नाम क्या है? वो जो अपना भाई था उसने बचा लिया. पीयूष नाम है, वो मेरा एक ही दोस्त था, सबसे अच्छा दोस्त था. थैंक यू पीयूष, आपने बहुत कुछ बताया इस देश का, वरना गया था. तो ये बात होती थी कि आप बेवकूफी ऐसी एक्साइटमेंट में इतनी कर जाते हो कि आपको पता नहीं चलता कि हुआ गया है. और ये वही कर सकते हैं जिनमें कीड़ा होता है, ज्यादा एनर्जी होती है ना, वही ऐसे काम करते हैं. तो हमारे साथ भी होते थे. मेरा मुझे याद आ रहा है ऐसा कुछ था नहीं, लेकिन एक बार मेरी मॉम ने मुझे सही सूद दिया. तो क्या होगा, मैंने मार खाना एवरीडे काम था मेरा, तो दिन कुछ ज्यादा ही मार दिया. मतलब उस दिन पाइप, हैंगर और बेल्ट तीनों इकट्ठे बाहर निकल गए. तो मेरे को लगा यार ज्यादा हो गया, मैं क्लास 7 में था. मैंने कहा ज्यादा हो गया यार, ये मुझे प्यार नहीं करती है, मैं घर छोड़ के जा रहा हूँ. तो 2-3 चीज पैक किए मैंने अपने बैग में, 20 रुपए थे मेरे जेब में, मैं निकल गया. बस स्टॉप तक पहुंचा, दिमाग में आ गया 20 रुपए तो खत्म हो जाएंगे, चुपचाप आ गया. मेरे को लगा मैं एक्टिंग करूंगा, अरे कोई तो आया नहीं, फोन नहीं है, किसको क्या बोलूंगा, कोई आया तो नहीं. पर ये सुनो, मेरी माँ कितनी शातिर है, मैं घर पहुंचा तो मैं दिखा रहा हूँ, मैं ये दिखा रहा हूँ कि जैसे मैं गए नहीं कहीं. मेरी माँ, मैं अंदर गया, मम्मी कहती क्या हुआ, घर छोड़ के गया, वापस आ गया? मैंने आपको कैसे पता चला? मैंने कहा तेरे बैग पैक के तू चला गया, मेरे को चले जाएगा, तू गया क्यों नहीं, चल निकल निकल. मैंने कहा मम्मी माफ कर दो यार, मैं मजाक कर रहा था. मम्मी का नाम लिया देखो. अरे वाह. हेलो, हाँ माँ, हाल ठीक है? मैं वो लाइव चैट कर रहा हूँ सुनील छेत्री साहब से, हमारे फुटबॉल कैप्टन. हाँ, आपको फोन करता हूँ अभी वापस. ओके, अच्छा ठीक है, मैं अभी आपको करता हूँ, इसके जब खत्म हो जाएगा उसके बाद करता हूँ, फिर आराम से बात करते हैं. ओके, बाय बाय. All well? हाँ, all well. वो बोल रही है वहाँ पे एयरपोर्ट वगैरह का कुछ रिलैक्सेशन हुआ है कुछ, तो कह रही है अब तुम भी आ ही सकते हो. मैंने कहा अभी मुझे पता नहीं है यहाँ पे क्या डेवलपमेंट है, मैं पता करके आपको फोन करता हूँ. हाँ, तो मेरा वो केस था, उसके बाद ये सही बात है, कोई नहीं आता, कोई नहीं. फोन मिले थे ना? हाँ हाँ, बोलो बोलो बोलो. मेरे को 50 रुपए दिए, मैं
शादी वगैरह में जाते हैं, देखता था यार लोग ना बड़े नोट उड़ा के नाचते हैं, बड़ा मजा आ रहा है लोगों को। तो कोई घर पे आया था, मुझे 50 रुपए दिए, ये सामान लेके आ जा। मुझे पता नहीं क्या कीड़ा चढ़ा मेरे को, इतनी एक्साइटमेंट हो गई 50 रुपए का नोट देख के। मैंने उसके छोटे छोटे टुकड़े किए घर से नीचे जाके, सीढ़ियों से नीचे जाके वो मैंने उड़ाए, उसके बड़े सारे टुकड़े उड़े, मैं उसके नीचे नाच के आ गया। मैं सामान ही नहीं लिया। अब वापिस गया, बताओ कैसे वो मुझे मार पड़ी है घर पे। पता है मुझे लगता है चैंप, अगर हमने वो वीडियो दिखा दिए ना, अगर होते जिस तरह हमें पेला गया था, आजकल के बच्चे तो डर के मारे उठेंगे नहीं। नहीं नहीं, चांस ही नहीं है। मेरी बहन ने मुझे बहुत मारा। बहुत मारा। बहुत मारा। मैंने तू करके बात करता था। अच्छा, गुस्से में ऐसी? नहीं नहीं, ऐसी मेरे को आदत थी तू करके बात। एक दिन पता नहीं क्या हो गया, दीदी को पता नहीं क्या गुस्सा चढ़ गया, भाई साहब ऐसा मारा मुझे, मैं तह निकलना ही बंद हो गया मुंह से मेरे, आ ही निकलता था आप क्या कर रहे हो। आपने शादी और नाच की बात की, हम लोग, मैं ममता मॉडल में था विकासपुरी में, तो मैं हॉस्टल में रहता था। वैसे लड़ाई हुई, लड़ाई मतलब डैड ने कहा तू, मैं आई वाज इन एपीएस एट अ स्कूल स्टडी वाइज, बट आई रियली वांटेड टू प्ले फुटबॉल एंड फुटबॉल वाज बिग इन ममता मॉडल। तो मैं टीसी वीसी करवा कर बिना बोले टीसी वीसी लेकर अपने स्कूल में ममता मॉडल में भर्ती हो गया। मेरे डैड आया आर्मी से वापस एंड ही वेंट मैड। तो घर में बहुत ज्यादा रोना वोना हुआ, मम्मी बहन रो रही है, डैड कह रही है वो वगैरह वगैरह जो भी है, बट बाद में सॉल्व हो गया। तो मैं ममता मॉडल में था, हम लोग हॉस्टल में थे, दिल्ली में रहते हुए भी मैं ममता मॉडल में था। तो लड़कों ने जुगाड़ निकलवाया कि भाई शादियों में सिर्फ पैंट शर्ट की जरूरत है, तो दो लड़के फुटबॉल टीम से निकलेंगे, शादी में जाके नाचेंगे, हाँ हम शर्मा जी के बेटे, हम ये है, खाना भर के पूरी टीम के लिए ले आएंगे। तो अक्टूबर नवंबर दिसंबर के टाइम पे शादी होती है पूरे वेस्ट दिल्ली में, विकासपुरी में, तिलक नगर में, उत्तर नगर में, लड़के चले जाएंगे। तो मैं कभी नहीं जाता था, मैं उनको प्लानिंग बताता था। एक दिन उन्होंने कहा कि तू चले जा, मैंने कहा तू मुझे देख, मैं कहां से बोलूंगा भाई कि मैं शर्मा जी का लड़का हूं, मुझे मेरे को नहीं मानने वाले कि मैं शर्मा जी का लड़का। एक बार इनको पकड़ लिया, दो को इनको इतना पेला उन्होंने, इतना मारा इन्होंने, किसी ने पकड़ लिया इन दोनों को, उसके बाद से फिर वो सिस्टम भी बंद हो गया। हम भी बहुत गए खाना खाने, मैंने एक मेरा एक स्पेशल पैसे इकट्ठे करके कपड़े खरीदे थे शादियों के लिए, जो मतलब इन्विटेशन ना मांग ले पैसे वाले कपड़े। हाँ मतलब लगना चाहिए कि ये जान पहचान वाले ही होंगे, अगर कपड़े थोड़े नीचे के हुए तो पक्का बोल रहे हैं किसने इनविटेशन दिया। सवाल सवाल आ जाएगा कि पूछे ना कोई, एंट्री कपड़ों पे है, हाथ में कुछ होना हो, पैर वैर छूने पड़े तो छू दो, एक दो उसके स्ट्रेट पैर छू के आगे अंदर पैर छू के आगे, और जो आगे पहले आधे घंटे में हमने पेल देने, कुछ नहीं छूना, साला ट्रेस ही ना मिले, ज्यादा देर रुकना ही नहीं हुआ, 45 मिनट सीधा खा के निकल जाना है। हाँ खागे और गुस्सा आता था, अभी यार स्वीट डिश भी पड़ा, मैं छोड़ ना स्वीट डिश, और खाना खा लिया पेट भरने निकल, अब मैं यार वो उधर पकोड़े पड़े हुए, मैं कहा चल भाग ऐसे निकला ऐसे। वो क्या टाइम था यार, क्या टाइम वाला मजा वही था। अच्छा खाने की क्लास, खाने की बात आ रही है, मेरा नेक्स्ट सवाल आपको खाने को लेकर है, लेकिन उसके पहले आई वांट टू हैव अ स्मॉल चैट विद यू दैट मैं आपसे मिला एक आई थिंक इट वाज एट मैरियट आफ्टर द मैच द फुटबॉल मैच दैट यू गाइस प्लेड, and that is the time when I realized how specific you are about your diet and your sleep, and I was highly impressed because that's the moment when maybe I was going through this phase where I really wanted to be exact as possible, and then I saw you doing this, and then of course our friendship grew and we talk. How important was it for you to make sure that you eat well, train as hard as possible and sleep well? It was everything for me. Matlab, I would not take credit for this. Yes, you put in the work, but someone has to give you direction. For me, the biggest factor, the biggest milestone from my career changing to a certain template to another template, which is now, is Mr. Shankar Basu. He was the trainer of RCB for years, and then he became the trainer of the Indian team. Everyone loved his work. He was the one who in 2015 told me, I am going to introduce you to lifting. So, ye clean, power snatch, ye sab explosive stuff.
सो आई वॉज अ बिट हेजिटेंट बिकॉज यू नो योर शोल्डर है बैक का मेरा पहले इशू था. ही सेड आई विल मेक श्योर दैट योर बॉडी एंड यू नो योर फिटनेस ट्रांसफॉर्म्स, यू हैव टू ट्रस्ट मी. सो ही एंड वाज इट अ न्यू कॉन्सेप्ट? वाज इट अ न्यू कॉन्सेप्ट? इट वाज टोटली न्यू इन क्रिकेट. इट वाज टोटली न्यू, मतलब एटलीस्ट फॉर अस. ओके, वी हैडंट सीन इट. आई डोंट नो इफ अदर कंट्रीज वर डूइंग इट और नॉट. तो ही सेड यू जस्ट एंड यू हैव टू हैव फेथ इन व्हाट आई एम सेइंग टू यू. सो आई लिटरली जस्ट हैड टोटल फेथ इन हिम कि आप जो बोलोगे मैं करूंगा. करते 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 within 3 weeks the results that came forward I was amazed. Uske baad se then he started telling me, now I'll tell you what to eat when, you know, kya khana hai, kaise khana hai. Then what happened was I started having a feel of it myself ki kya ho raha hai, kya reaction ho raha hai body ka. 3 weeks, 4 weeks, month, 2 months, you know, what am I feeling. I started paying attention to what was happening inside rather than focusing about ki ये अच्छा हो जाए फिटनेस में, वो अच्छा हो जाए. आई स्टार्ट लिसनिंग टू माय बॉडी अ लॉट मोर. सो दैट्स व्हेन आई रियलाइज दैट बिकॉज ऑफ माय जीन व्हिच इज यू नो नॉट लीन एंड यू नो नॉट नेचुरली लैंकी एंड लीन, आई हैव टू वर्क प्रॉब्ली ट्वाइस और थ्राइस एज हार्ड एज अ गाय हु इज नेचुरली लीन एंड रिप्ड एंड यू नो कैन अफोर्ड टू सॉर्ट ऑफ हैव चीट डेज एंड ईट एंड ऑल दैट. व्हिच आई थॉट यू नो व्हाट आई एम गेटिंग आउट ऑफ लाइफ, what I'm getting out of my career, you know, people keep saying ki yaar hats off isne kya kiya hai. I am doing the basic requirement that my job requires me to do. If I am not the champ, best version of myself, this then is I am the being exact, this is the exact thing that I loved so much about that meeting of ours, because this is the exact thing you told me, that so many privileges you have got because of this game. And you told me the least I can do is train as much as I can, eat well and sleep well. Yeah, I can never forget that. No, because, you know, people keep saying, oh, great, you know, he's doing this or that. And I'm like, boss, I'm doing what my job requires me to do. True. And true. For me to be my best version of myself, I have to do what I'm doing. My hard work might be twice or thrice as more as you know, more than someone else, because meri body waisi type ki hai. Mujhe ye sab aur strictly karna padta hai. Now, I think I'm being respectful to the opportunity that I have in life. I'm not doing anyone a favor. I'm literally living up to a responsibility, the place that I'm in, and giving my best output every time that I go on the field. If I can't give my 100% every time that I go on the field, I'm not being honest to this sport. And if I'm dishonest to the sport, I can't sleep at night. It's as simple as that. That's so well said, man. I eat well, I train well, and I'm like a maniac. Till the day I'm playing the sport, I'll be like a maniac, because as you saw in the documentary, you know, when you see things like that, you're like, bloody hell, this is what I feel. This is what I live every day. Exactly. The same feeling came to me. Yeah. You know, if people are coming to watch me, if people are coming to see what I present on the field, it is my responsibility to be at my best. It is not a favor to show someone, देखो मैं कितनी मेहनत करता हूँ और ये है वो है. ऐसा नहीं होता है. You know, you're playing for your country, and if you can't work hard, then you shouldn't be here. There's someone better always wanting to work harder than you. True. And I think why I asked you this is because my next question, which is A and B, relates to this. I talk to a lot of people that are around you, including, I won't take the player's name, but few people that know you. Let's not drop names, but all of them said that the aggressive attitude that you see on Virat when he's playing, he's very calm when the game is over. You will hardly see him losing calm. And now I get the point, because when you say, I just want to give him 100%, and that's my work, rest, is it also because of that? Because you know, I've given him 100%. You will win and you will lose. That's the nature of the game. Yeah. And then you're calm and you can sleep better because you've given 100%. Yeah, that is my output of giving more than 100% every time I go on the field. And it doesn't finish when I'm batting. बैटिंग में फिर भी आपके सामने एक टारगेट होता है. यू शुड बी एबल टू गिव 100% व्हेन यू आर फील्डिंग अ बॉल, कि एक रन भी नहीं जाना चाहिए एक्स्ट्रा. ब्लडी हेल, इफ आई स्क्रैच माय सेल्फ, आई स्क्रैच माय सेल्फ, बट इफ आई डोंट गिव माय 100% इन अ 50 ओवर ओडीआई फ्रॉम फर्स्ट ओवर टू द 100th ओवर, एक एक बॉल पे अगर आप फुल अपना पूरा एफर्ट नहीं दे रहे हो, इवन व्हेन आई एम सिटिंग आउटसाइड क्लैपिंग फॉर समवन एल्स, इट डजंट मीन कि बैटिंग नहीं हुई या फील्डिंग में हो गया तो दिन खत्म हो गया. नहीं,
The day ends when you pack your bag and you sit in the bus. Yeah, the and that's what before that. And that's what Chahal told me. And of course, I have to take his name because he's here. That वो उनकी उनके लवर्स में वो आगे से इतना कुछ करते हैं कि हमें अपने आप फॉलो करने का मन करता है. और विराट भाई को मैंने कभी गुस्सा होते देखा नहीं है. वो कभी मैच हारने के बाद चिल्लाते नहीं है. वो सिर्फ एक चीज बोलते हैं, अपना बेस्ट दो. और फिर मैंने उनको और खरोदा कि कभी तो गाली देते होंगे, कभी चीखते होंगे. कहते नहीं, कभी नहीं चीखते हैं. और उसने एक और अच्छी बात बोली कि विराट कोहली के पास आप अपने पर्सनल प्रॉब्लम, फाइनेंस प्रॉब्लम, ये प्रॉब्लम सब लेके जाते. हाउ ट्रू इज इट? सी, ये चीज ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम आप रियलाइज करते हो. एंड आई हैव ऑलवेज सेड दिस बिकॉज ऑफ आई वाजंट दिस पर्सन ऑलवेज. I truly believe that everyone has a giving, a compassionate side to them, but there always is an individual that comes in your life who brings it out. And for me, meeting Anushka was that moment where, you know, I started to realize that this is not all about me. True. Life is to look at another person and live like that. So then you become confident of who you are, and you become confident of giving, of being compassionate. तो ये माइंडसेट मुझे आफ्टर आई मेट अनुष्का, शी मेड मी रियलाइज दैट यू नो द पोजीशन दैट आई एम इन, इट इज सो इम्पोर्टेंट फॉर मी टू ट्राई एंड चेंज थिंग्स अराउंड मी फॉर द बेटर. तो ये सब चीजें उसके बाद से मुझे रियलाइज होनी शुरू हुई. एंड दीज थिंग्स फॉर मी, रिकॉर्ड्स, नंबर्स, ये वो, सो आई डू नॉट केयर अबाउट देम. जो हो रहा है, जो चल रहा है, ठीक है, टू मेक माई टीम विन, I will try and do anything possible. In that process, whatever happens, if people love seeing numbers, you know, up to them. But you know, it's never about the numbers. It's about what you are doing, the mindset you take on the field, the effort you put. More than that, what makes me feel truly, you know, justified to be in the position that I am, is being able to impact another person in a positive manner. Agar koi mujhe utke kal ko ye bole ki aapke baat karne ki wajah se, या आपने जो मेरे को बताया उसकी वजह से मुझे बहुत हेल्प मिली और ट्रूली मेरा पूरा माइंडसेट चेंज हो गया, नथिंग प्लीजेस मी मोर देन दैट. इफ आई कैन शेयर माय माइंडसेट विद समवन एल्स एंड सी देम सक्सीड, देयर इज नो बेटर फीलिंग. एंड दैट्स समथिंग दैट आई थिंक एवरीवन शुड स्ट्राइव टू डू. तो मेरे पास कोई प्रॉब्लम लेके आता है, इफ यू नो आई एम इन अ पोजीशन टू डू इट, आई विल ऑलवेज एंड ऑलवेज डू इट. दैट्स वेरी स्वीट, दैट्स वेरी स्वीट. So, हमारे पांच सवाल खत्म हो गए. एंड आई होप चार्ल सर खुश है कि मैंने उनके सवाल पूछ लिया. आई हैव अ स्मॉल रैपिड फायर. आई डोंट हैव टू आस्क यू टू बी रैपिड बिकॉज यू ऑलवेज लाइक दैट, यू ऑलवेज फाइस्टी. सो लेट्स सी द फर्स्ट वन. विराट कोहली साहब, द वन नॉक इन इंटरनेशनल क्रिकेट यू विश यू हैड प्लेड. शारजा 98, डेजर्ट स्टॉर्म. विच वन? द फर्स्ट वन, सेमी फाइनल और द फाइनल? फर्स्ट वन. जब क्वालिफाई किए थे, फर्स्ट वन. मैन, आई इमेजिन, आई डोंट वॉच क्रिकेट इन बिटवीन, बट दैट मैच आई रिमेम्बर. व्हाट अ गेम, व्हाट अ गेम. ओके, द सेकंड वन, द अनडिस्प्यूटेड ऑल टाइम किंग ऑफ बैकवर्ड पॉइंट इज जॉन्टी रोड्स. एनीवन थिंक? ओके, how good was he, man? I saw a video. Very good man of the match for 7 catches against West Indies. आप वो छोड़ो, आप अभी जो अभी लेजेंड्स का मैच हुआ था ना बॉम्बे में, दो मैचेस हुए थे. अच्छा. वेस्ट इंडीज एंड आई थिंक इट वाज मिक्स, बहुत बहुत कंट्रीज के आए थे प्लेयर्स. एंड सचिन पाजी वाज देयर, ब्रायन लारा वाज देयर, एवरीवन वाज प्लेइंग टुगेदर. जस्ट लुक एट हिम इन दैट, ही इज व्हाट, 45 प्लस. Yeah. I saw him diving for a ball in that game. He flew. I just saw someone flying. I was like, ye koi youngster khilaya hai kya? Baad mein dikhaya Jonty and he's still running around like that. Unbelievable. Unbelievable. Best ever. Yeah. All right. The third question. One player from the Indian team with the worst possible football touch. Because I know you guys play warm-up football. So who has the worst football touch? अभी? हाँ, कुलदीप यादव. वो इतना बड़ा फुटबॉल का फैन है और नेमार का इतना बड़ा फैन है, मतलब जब वो सिर्फ या तो ऑनलाइन खेल सकता है या देखने में लगता है
यार बड़ा फुटबॉल का वो लग रहा है प्रोफेशनल, इसको बहुत आइडिया है, बॉल दे दो सामने उसके बस की नहीं है, फुटबॉल नहीं चांस ही नहीं है। ओके कुलदीप आई एम सो सॉरी यार, ठुड्डे मारता है ठुड्डे। ओके दिस इज अ गुड वन, ठुड्डे ठुड्डा बोलने वाला मैं भी, ठुड्डे मारता आ गया, बड़ा गुस्सा आता है जब ठुड्डे मारते हैं, बड़ा गुस्सा आता है जब ठुड्डे इधर गया। ओके ओके दिस इज अ गुड वन, यू नीड 3 रन्स ऑफ द लास्ट बॉल, ओके एंड यू कैन चूज द बॉलर, आई एम गिविंग यू 2 ऑप्शंस, वन इज शेन वॉन एंड वन इज वकार यूनिस, and why I'm giving you is because I know about these, I've watched them. So either you can pick Shane Warne or Vakari Yunis and you need 3 runs of the last ball. I know it's a difficult task, but who would you choose to face? Defend? Yeah, to no, face? Not defend. You have to, yeah, you have to make 3 runs to win the match. And you can either choose Shane Warne to face for the last ball or Vakari Yunis. I would choose Vakari Yunis because Shane Warne hardly bowled in the death, firstly. Secondly, okay. I would believe in myself in hitting his Yorkers. I would back myself. So and were you able to play against him? Because I think it didn't match his against Shane Warne. Okay, but you didn't play against Vakari Yunis. No, he made me look stupid in IPL 2009, Shane Warne. Okay. Then there was a game in Rajasthan. And he was the captain in 2011. I played decent there. I didn't hit him. He didn't get me out. But we won the game. I remained not out. And, you know, that's when he told me something after the game. That never bite back. Never say anything back to the bowler. Obviously, I didn't listen. Because, clearly. Meri gaadi usi se chalti hai. So, maine kaha chalne do. Okay, this is a good one because I know you are a fan also. One Sachin Tendulkar stroke you could steal overnight and make your own. Wow, there's so many. Yeah, I thought so. You know the ease with which he played the lap shot? That delicate sit and behind. Yeah. Unbelievable. I never saw him miss it. Unbelievable control. There was one where he used to cut like this behind. That one also does it very well. Yeah. But he was the one who started it, like, you know, tapped it on the head. But wo jo delicate wala tha ek lap shot, that was amazing control. I could never play that shot well. So I would look to steal that, yeah. Okay. Yeah. Okay, the next one. The one mindless movie you can watch over and over again for laughs. आपने मूवी देखी है अंदाज अपना मैं फेवरेट ऑल्सो, आपने मूवी देखी है जानो भी तो यारो? हाँ देखी है, ढोल पसंद है, ढोल देखी है आपने? ढोल भी अच्छी है, उसमें एक डायलॉग था, वो दुकान बना रहे होते हैं, वो अपनी दुकान खोल रहे होते हैं, तो बोलता है यार कोई ऐसा नाम बता जो फटाक से मुंह से निकले, वो कहता है थूक राजपाल यादव। वो भी ऐसी मूवी मैं कभी भी देखता हूँ ना, मेरी हंसी नहीं रुकती वो। बट अंदाज अपना अपना इस क्लास मैन, वो बिना गन के लड़ रहे होते हैं, एवरी कैरेक्टर मैन, व्हाट दैट टाइम, दैट वाज अलग लेवल, सुपर मैन, व्हाट अ मूवी, व्हाट अ मूवी। ओके द नेक्स्ट वन इज, I think I know the answer, but I still ask for people. The one non-cricket athlete who makes your jaw drop when you watch him or her live perform. Live as in on TV? On TV. You know the answer. Yeah, I know. But I want people to know about it. Please go on. Cristiano Ronaldo. Yeah. But before I go to the next question. I explain bhi kar deta hun. There are many great. That's why I want it. Yeah. All over. There are many great athletes and there are people that you've looked up to. There are people that, you know, play in a manner that is amazing. But for a guy to turn up for big games that regularly. And, you know, the thing that stood out was he went to Juventus and wo Champions League ka game tha against Atletico Madrid. They lost 2-0. True. Aur ghar pe khelna tha. And for a guy to say 2 days prior to the game, all his friends that come to the game, it's going to be a special night. True.
the conviction for that guy to say that we are going to go through and score a hat-trick and take them through, that to me is beast mentality. I don't think that out of world sport, I could count people on one hand that can claim to do something like that and then go out there to do it. That mental strength for me is inspiring every time. It's unbelievable. And he has done it not once, twice, three times, but multiple times. That's why I mentioned it. You know, आपने बस्टर के बारे में बोला ना, मैं आपको एक हमारे टीम डॉक्टर थे, डॉक्टर संदीप इंडियन टीम में, वो अभी शायद केला बासा के साथ है, तो वो मैच देख रहे थे एंड ही वाज न्यू टू फुटबॉल, ही इज आल्सो वेरी गुड विद डाइट एंड हाउ टू टेक केयर ऑफ योर बॉडी, वी वर वाचिंग फुटबॉल एंड वी वर टॉकिंग अबाउट रोनाल्डो, तो उन्होंने बहुत नाइवली मुझे पूछा कि यार क्यों नहीं रोनाल्डो बन सकते हमारे देश में, तो मैंने उनको बहुत प्यार से समझाया कि सर द लेवल ऑफ फुटबॉल इज डिफरेंट, आई कांट इवन स्टार्ट कंपेयरिंग. तो उन्होंने अगले दिन मुझे एक बात बोली कि ओके, इंडिया में रोनाल्डो जैसे प्लेयर नहीं बन सकते, बट वो क्या खाता है, किस तरह ट्रेनिंग करता है और कितना अपना बेस्ट देता है, वो तो कर सकते हो. सो ही वेंट बैक एंड डिड द सर्वे ऑफ व्हाट रोनाल्डो डज एंड ही केम बैक एंड ही सेड टू टेक केयर ऑफ योर बॉडी, टू गिव योर 100% एंड टू ईट राइट एंड टू स्लीप वेल इज समथिंग व्हिच इज इन योर हैंड, यू माइट नॉट बी एबल टू प्ले लाइक रोनाल्डो. Yeah. But here is a blueprint where if you follow and if you work really, really hard every day, this is what you can achieve to your best of ability. Yep. And I will never forget that. And that I can see with the way you handle your diet, your routine, you know, your discipline now. And I understand where you come from. You need to lead and you need to set the vision right for everyone else to also do that so that the level of football collectively goes up. True. To take that responsibility, you need to live your life like that, which will be more difficult. Filled with more challenges, but that's the part of the game, and I see you do that as well, and that's hence we share so many workout videos and you know meals ki bhi photo dalte hai, cheat meal ki bhi dalte hai, kya kha rahe hai yaar, you know, agar apni plate mein kuch kharab pada hua dusre ne healthy dal do plate mein, meri biwi pareshan hogi, usne apne photo bheja brinjals ke, to maine kaha dekh brinjals pade hue hain aur thoda salad hai, to kehti roti ka hai, मैंने कहा यार खा लिया होगा, कहती कसम से वो रोटी नहीं खा रहा है, मैंने कहा यार नहीं खा रहा होगा, कहती वो रोटी नहीं खा रहा है, ऐसे बोल रहा है. Yeah, but it's good to share the same kind of vision and passion. It is. And I've told you why. And I've told you why. There are so many days when you think you lack down or you think कि चले, you know, क्या होगा? You know the thing that I've understood with diet is. Sorry, and let me. Sorry, yeah, champ. I hope you're good now. I think. Timer tha kya? Ek ghante ka phuk gaya internet. Abe yaar, log mujhe lag raha hai log pareshan ho gaye sun ke abe. Tare kaat di logon ne. Haan, batao. Acha, hum wahan the. Aapne kaha ki sari planning Anushka karti hai. Haan. Par mera sawal ye tha ki jab starting mein ye planning ka silsila shuru hua, कितना डिफिकल्ट था कि आपने कहा नहीं यार, बिकॉज शी नोज मोर, लेट हर डू इट, और कैसा था वो कॉन्वर्सेशन? शुरू तो पहले ऐसे हुआ कि हम दोनों इतने बिजी रहते थे कि पहले तो काम जहां पे, अगर एक कोई फ्री है तो दूसरा बिजी है, तो जैसे अनुष्का शूट कर रही है तो मैं अनुष्का को मिलने जाता था, मैं खेल रहा हूँ तो अनुष्का मिलने आती थी, तो हमारी हॉलीडेज जो होती थी वो काम के साथ टाइड अप थी. बाद में धीरे धीरे जब टाइम स्पेंड करने लगे वहां पे, इन जगहों पे घूमने लगे, तो मुझे समझ आने लगा कि यार मुझे तो साली अक्ल ही नहीं है इन चीजों की. यू नो, ऑब्वियसली शी इज ट्रैवल्ड मोर, नोज मोर, शी मीट्स डिफरेंट काइंड ऑफ पीपल हु वर्क इन द इंडस्ट्री और यू नो फ्रॉम अदर पार्ट्स ऑफ द वर्ल्ड, शूट कहीं हो रहा है तो डिफरेंट कल्चर से यू मिक्स, तो वो उसको नॉलेज ज्यादा है, शी हैज अ बेटर अंडरस्टैंडिंग ऑफ थिंग्स. तो आई फिगर्ड आउट वेरी क्विकली कि यार शी नोज वे मोर. So, obviously, she will be in the best position to take responsibility for that. But ek tha ki whatever she chose or whatever she had in mind, I loved it as well. To kabhi koi dikkat hi nahi hui. To ek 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 rumor aaya mere ko ki hum jab bhi Virat ko khelte hue dekhte hain, Anushka jo wife hai apna busy schedule chhod ke, because she also is very busy. चाहे वन डे हो, चाहे T20 हो, चाहे टेस्ट मैच, इज ऑलवेज देयर टू सपोर्ट यू, डजंट मैटर विच कंट्री, विच कॉन्टिनेंट वगैरह वगैरह. सो वी हैव सीन अ वेरी
supporting wife who also has a very busy schedule coming and helping and supporting Virat. जब मैंने पता करने की कोशिश की कि विराट कोहली कितने बड़े हेल्प है आपके प्रोफेशन में, तो हमें बताया गया कि जनाब लंदन गए थे और पराग गए थे शूटिंग देखने के लिए, सपोर्ट के लिए। 5 मिनट की शूटिंग देखी और एक ओल्ड ट्रक वाला रेस्टोरेंट था, वहां जाकर सो गए पूरी रात। और फिर पराग भी गए शूटिंग देखने के लिए। तो यार ये तो बहुत अजीब है कि एक है कि वो बेचारी पूरा टेस्ट मैच देखती है, पूरा टेस्ट मैच, जब सरदी बैटिंग भी नहीं कर रहे, और आप हो सपोर्ट के लिए गए, 5 मिनट देके सो गए, ये क्या सपोर्ट हुआ दोस्त? यार देखो देखो मैं आपको समझाता हुआ क्या था एग्जैक्टली। फंस गया आदमी, सुनो फंसने की बात नहीं है, मैं बताऊंगा। आदमी शाम को पहुंचा, शाम को नहीं रात को पहुंचा, और शूट चल रही थी, ठीक है। मैं आया हूँ, मैं शूट पे गया हूँ सीधा, तो 4.5 घंटे 5 घंटे का फर्क है। तो अब जेट लैग कभी ना कभी तो किक इन करेगा। मैं शूट पे गया हूँ, देखो पांच मिनट सच्चाई है भाई, हमें पता चला 5 मिनट नहीं रुके आप। सच्चाई नहीं, मैं रुका हूँ। सच्चाई ये है कि मैं जेटलैग था, जब मुझे नींद आई तो मैं होटल नहीं गया हूँ। मैं सेट पे पीछे एक वैन थी जो खाली थी, बस थी, मैं वहां पे सोया हूँ। जब शूटिंग खत्म हुई तो फिर बेचारी अपना शूट छोड़ के डर के मारे सब ढूंढ रहे हैं आपको कहाँ गया। हाँ वो मैं जिसको बताया था उन्होंने इन्फॉर्म नहीं किया कि वो पीछे सो रहा है। लेकिन मैं सोया सेट पे, मैं भागा नहीं, मैं होटल नहीं गया था। ये बात सच है, ये आप कंफर्म कर सकते हो वापस। और बोला फिर बंदा, फिर पराग भी गया और सेम चीज हुआ कि आए मैं आपके लिए आया, आपकी शूट देखूंगा, ऑल सपोर्ट, बंदा फिर आउट, फिर सो गया। प्राग में क्या सोया था मैं? प्राग, एक सेकंड, प्राग में कब सोया मैं? अब वापस यार जेट लैग होगा तो वापस जाएगा ना आदमी। अब शूट के टाइमिंग देखो, मैं सीध, मेरी एक चीज, एक कमजोरी है लाइफ में, वो है नींद, ठीक है। मेरी नींद कमजोरी है और जेट लैग तो भाई साहब मैं नहीं उठा जाता। नो प्रॉब्लम, मैं अगर उस टाइम का शूट है कि यार स्केड्यूल्स इतने डिफिकल्ट एक्टर्स के लिए वैसे ही होते हैं कि आप कभी दिन में शूट कर रहे हो, कभी रात में शूट कर रहे हो। अब मेरी किस्मत ऐसी कि दोनों बार जेट लैग में मैं वो रात को जो 6 बजे वाला होता है वो शिफ्ट में गया हूँ। अब मैं क्या करूँ उसमें? चलो ये तो मैंने मान लिया और आपको माफ भी कर दिया कि रात थी। भूटान में आप दोनों जॉगिंग कर रहे हो, किसी ने पीछे से आवाज दी विराट, आपने अपने धर्मपत्नी को छोड़ के स्प्रिंट मार के भाग गए, ये क्यों? यार ये कौन सी इन्फॉर्मेशन निकलवाई आपने? ये तुमने कब बताया है? अच्छा मुझे मुझे पूछा जा रहा है कि लाइव कब जा रहे हो, शाबाश। कुछ ऐसे पता ही नहीं था कि लाइव में क्या हो रही हो रहा, बहुत बढ़िया। तो यार ये बीबी जी ने सारा सारा प्लानिंग कर लिया, आपको भूटान ले गए, एवरीथिंग इज वेल डन, यू बोथ आर जॉगिंग, एंजॉयिंग साइकिलिंग और व्हाटएवर। पीछे से किसी ने आवाज दिया विराट, आप आपको लगा कि पीछे किसी ने आवाज दिया विराट, आपको लगा कौन आ गया, आपने अपनी बीबी छोड़ के भाग गए? अरे नहीं भाई, वो यार ऐसी बातें मत करो यार, क्या कर रहे हो यार? यार तुमने कैसी इन्फॉर्मेशन दी है यार? एटलीस्ट सॉरी तो बोल दो यार, एटलीस्ट सॉरी तो बोल दो। शी थॉट कि मैं थोड़ा आगे चला गया क्योंकि मैं, मेरी बाइक तेज चल रही थी, मतलब मैं चला रहा था, अपने आप तो चलेगी ना, मैं चला रहा था, ठीक है। अब हुआ क्या कि वहां पे ना भीड़ थी, तो वहां भीड़ में किसी ने ऐसे मेरी तरफ देखा और किसी ने आवाज लगाई कि ये तो वो लग रहा है। मुझे पता नहीं क्या सनक चढ़ी, मैंने ऐसी स्पीड पे भगाई है साइकिल की, मतलब रेस खत्म करनी है, और मैं इतनी आगे पहुंच गया, इतनी आगे पहुंच गया, और मैं पीछे देख रहा हूँ यार ये तो आई नहीं रहे, आई नहीं रहे, आई नहीं रहे। तो पीछे जो एक गाड़ी थी जो हमें, जो कहीं पे भी रुको, तो उन्होंने बोला जहां आप थक जाओगे गाड़ी में साइकिल डाल के हम वापस ले जाएंगे। तो वो गाड़ी रुकी, वो आ गई गाड़ी, मैंने कहा मैडम कहाँ है? वो तो पीछे। फिर मैंने यू टर्न मारा, मैं तो क्या काम, मैं तो बहुत आगे आ गया। फिर वो पीछे से आ रही थी वहां पे। अच्छा उसके बाद क्या बताया? क्या क्या बताओ बताओ। कुछ नहीं, मैंने साइकिल चलाई बगल बगल में,
तुमने रोकी नहीं अनुज क्या मैं बोल रहा हूँ हाँ मेरे को पता नहीं चला यार मैं आगे चला गया वो किसी ने आवाज लगाई थी वो ऐसे कर रही है बात नहीं कर रही नहीं जैसे जानती वो रोड पे नहीं आ जाते वो फालतू में बातें करने देख ही नहीं मेरे को क्योंकि ना सिक्योरिटी को नहीं बोला काम कर रहा मुझे दूर करो अच्छी रिसर्च करी आपने अभी तभी बोल रहे थे और नहीं बताऊंगा क्या पूछना बहुत बढ़िया Well done. You know, Chav, there's something that I want to tell you was, I've read so much about this in news and I also know from you in personal way that you give so much credit to Anushka for changing fair bit of things, important things in your life. Can you give us a lowdown on a pre-Anushka Virat as compared to a version post-Anushka? Can you tell us what are the, if you can, and I know it's a very personal thing, but whatever you can share, how... Because 2014 का IPL when you thought कि मैं body change करूँगा वो भी उसी time पे था अनुष्का came into your life with 2014 के time पे था so all this good transition happened then what would you say about Virat Kohli before Anushka and Virat Kohli after Anushka I would the reason why I say that when she came into my life everything that was negative in me changed for good is because पहली बात तो आई ऑलवेज मेंशन दिस दैट बिफोर आई मेट हर आई वाज वेरी सेल्फ सेंटर्ड वेरी फोकस्ड ऑन कि मुझे क्या करना है मुझे क्या अच्छा लगता है मुझे अपना कंफर्ट जोन बना के रखना है कंफर्ट जोन वाज अ बिग थिंग यू नो जो चीजें मुझे पसंद है जो मुझे खाना है जो ये व्हेन यू मीट अ पर्सन दैट यू लव यू वॉन्ट टू डू थिंग्स फॉर द अदर पर्सन यू हैव टू ओपन अप यू नो सो And the constant conversations we always had was, it is not only about thinking for yourself. It is about companionship. And that's something that she taught me when she came into my life. Main bahut self-centered tha usse pehle. I could not think beyond myself. That's why I think it's saying that my life completely changed. Because I started looking at her. Here, what can I do for her? You know, you want to change for the person that you love, first and foremost. I think it takes a lot of courage for who you are, Virat, to say this, that so many good things happened and you were like this. And yeah, I mean, I because I know you personally, both of you, she is like that. And no, but it's important for people to understand that in our culture, in our society, women are not given credit. Women are not given enough credit. You know, in workplaces, women are not given enough credit. Aap kuch bhi baat karoge, तो वो अलग ही मतलब निकालते हैं यू नो दे नेवर गिव क्रेडिट टू द वुमन सो इट्स वेरी इंपॉर्टेंट फॉर पीपल टू नो दैट यू हैव टू रिस्पेक्ट एंड यू हैव टू फुल फॉर अ वुमन हुज कमिंग टू योर लाइफ हुज चेंज योर लाइफ फॉर गुड उसको ऐसे नहीं लेना चाहिए कि हाँ ये तो होता ही है लाइफ में यू नो यू मीट अ पार्टनर यू गेट मैरिड यही प्रोसेस है लाइफ का वी नेवर रियली सिट डाउन एंड से That you know, I thank God with both my hands ki we found each other. Otherwise, life could have been totally different. Yeah, and not enjoyable. It could have gone wrong. Yeah, yeah. It could have exactly. What you said is spot on. It could have gone totally wrong. And we meant to stand up and say that it is because of our life partners that we get that knowledge, that we get that guidance. Otherwise, there is no chance. No, but it also you said you also have to be a little bit lucky to get the right partner. And what I see between you and Anushka is something that I also see with me and my wife because I've been together for 15 years and I understand what you're saying. When it clicks, when you know somebody who has all your interests and also helps you grow, it's amazing. Yeah, I agree. I totally agree with you. You know, talking about my wife, I'm not taking any questions right now, but her question I have to take. So she has a question for you, which is not amongst them. Okay. So she says, tomorrow a biopic is made on Virat Kohli. And let's say Anushka the actor agrees to do the role of Anushka the wife. Would you act as Virat Kohli in your own movie? Because she thinks you'll do a great job. With Anushka, I'll definitely do the biopic myself. Great. And she would be very happy. And I don't know many people who know about you, but you are immensely funny. And you can act. And I don't know a lot of people that know about this. ये भी मैं गलत फहमी दूर कर देता हूँ. गलत फहमी है कि I can act. एक होता है
आई कैन प्ले फुटबॉल ऑल्सो, आप मुझे ISL खिला दो. हाँ या ना, बोलो अभी बोलो मेरे को. नहीं नहीं समझ गए, डिफरेंस समझ गए. नहीं लेकिन मैं क्यों बोल सकता हूँ. नहीं मैं क्यों बोल रहा हूँ एक्ट, बिकॉज यू हैव टू एक्ट एज विराट कोहली ओनली इन दैट मूवी. आई एम सेइंग तभी मैं बोल रहा हूँ वो मैं कर सकता हूँ, क्योंकि मैं अपने आप को सबसे बेटर मैं ही प्ले कर सकता हूँ. वो एग्जैक्टली मतलब अगर कोई और बेटर करते तो फिर तो बहुत ही यू नो बिल्कुल ही निठल्ला आदमी हूँ मैं. तो मैं ये डिफरेंस समझा रहा हूँ कि लोगों को ये जो मिसअंडरस्टैंडिंग है आई कैन एक्ट इज जब आप इतने कमर्शियल्स कर चुके होते हो उसमें पॉइंट ए से पॉइंट बी पे जाना है. जो कोई भी True. You know, a man with half brains also can learn to go from point A to B. Especially from doing it repetitively. Yeah. No, I exactly meant that only. It's an art. I am not an artist. True. Practice is an art. I am a professional cricketer. True. वो मेरे को मैंने कुछ देख देख के वो स्कीम निकाल ली कि A से B तक ऐसे जाना होता है. उसका ये मतलब नहीं है कि आपको वो क्राफ्ट आती है. अब आप मुझे बोलो, अगर आप बोलते हो मैं हाँ मैं तेरे को ISL का मैच खिला दूंगा सेमीफाइनल वो भी सीधा, तो मैं बोल सकता हूँ हाँ भाई मेरे को आती है खिला दूंगा. इफ यू रेडी टू प्ले अगेंस्ट FC गोवा क्या बोलते हो? मेरे को लग रहा है टाइम हो गया अभी चैट का. समय का. ओके नाउ वी ऑलमोस्ट डन, वी ऑन द 8th क्वेश्चन नाउ. दिस इज अ गुड वन. सो वी ऑल नो योर लव ऑफ डांसिंग एंड डूइंग भांगड़ा. ओके. Mm-hmm. I have seen it firsthand, and a lot of people have seen it. Now, but when we talk about professionally, song and dance is a routine that your wife does professionally in her work. तो जब चक्कर चलना शुरू हुआ आपके दिमाग में आया कि यार अब मैं खुल के नहीं नाच सकता, या फिर डांस बेटर कर लूं, या मुझे जज करेगी, क्या मन में आया कि छोड़ना यार प्यार करता हूँ नाचूंगा जैसे मेरी मर्जी में नाचता हूँ? नहीं ऐसा कभी मन में आया ही नहीं. वैसे भाव मन में आते तो हम यहाँ तक पहुंचते ही नहीं. वो कभी हमारे बीच में नहीं था कि ये नहीं करना है वो नहीं करना. हम पहले दिन से ही खुले थे जैसा मैं था, एंड दैट इज समथिंग दैट शी आल्सो लाइक्ड अबाउट मी कि मैं खुल के बात करता था. जो मैंने बोला ना वो एक लेयर ऑफ जो एक पॉश बना या पब्लिक परफेक्ट या मैं पॉश नहीं था कि यू नो व्हाट आई रियली थिंक वी शुड डू इट लाइक दिस. और हमारी शुरुआत ही वो कमर्शियल हुई थी, हम डांस कर रहे थे साथ में सालसा. जिंदगी में मैंने कभी सालसा नहीं किया. तो मेरी जितनी जितनी हालत खराब थी वो आप नहीं समझ सकते. लेकिन हमें कभी मेरे को कभी ऐसा नहीं लगा कि इन फ्रंट ऑफ अनुष्का आई कांट डू दिस और आई कांट डू दैट, एंड नीदर डिड शी फील लाइक दैट. दैट्स वंडरफुल, एंड आई थिंक आई कैन वाउच फॉर दैट नोइंग यू. दैट्स वंडरफुल. तो जनरली जब भी, अब ये 9th क्वेश्चन है, आई नो आई एम टेकिंग मच ऑफ टाइम, बट जब भी कोई रूमर्स आते हैं मैं जनरली पता देता नहीं न्यूज़पेपर को. जितने भी लिखी जाती है मैं ज्यादा पढ़ता नहीं हूँ. बट देयर इज वन रूमर दैट आई वांट टू बिलीव. द स्टोरी गोज दैट यू टू यूज्ड फेक नेम्स एंड ईमेल्स इन द बिल्डअप टू ऑर्गेनाइजिंग योर मैरिज. प्लीज बी ऑनेस्ट हियर. ये मेरा आइडिया नहीं था भाई. इतनी सोच मेरी नहीं जा सकती. यू नो क्या ये सच था या नहीं था? हाँ? क्या सच है कि नहीं? बिल्कुल सच है. अगर मेरे कंट्रोल में होता यू नो टू ऑर्गेनाइज थिंग्स, पक्का भांडा फूट जाता 3 दिन के अंदर कि क्या हो रहा है, क्या हो रहा है, सब खाना पूल डेकोरेशन सब पता चल जाता. तो फिर आप तो चुपके से खा गया, आपको बताया नहीं गया? मैं टेस्ट मैच खेल रहा था, शुक्र है. नहीं तो हो जाता काम. बट या वी ऑन अ सीरियस नोट, कीप इट दैट वे. एवरीवन वाज ब्रीफ दैट यू नो वी हैव टू कीप इट डिस्क्रीट एंड amazing, like we all still believe that the way it was done and you know the way it was being able to pull it off was outstanding. And to be honest, all the hard work, all the planning, coordination, everything Anushka did it fully. Ye koi deny nahi kar sakta. Jo aaya tha wahan pe sabko pata hai, and every loved each and every minute of us you know being together. So it was an amazing time. Those not only the people who were there but everyone who has seen the pictures and the videos, I think that thing of that outstanding, boy, outstanding. And you know, I was talking to Anushka and she also said one thing, knowing the marriage, knowing the whole romantic setup and beautiful, everything beautiful, when I came to know ki Zainab ne madam ko propose bhi nahi kiya, I was shocked. But she said it happily. She said that it was so natural, organic, we never had to propose anyone.
बट किसी और को विश्वास नहीं होगा कि विराट कोहली साहब जनाब ने अपनी मैडम को इतनी ब्यूटीफुल शादी की और प्रपोज भी नहीं किया, ये कैसे दोस्त? यार देखो, मेरा मानना ऐसा है कि जब आप लाइफ खुल के जी रहे हो ना और प्यार करके जी रहे हो, तो कोई स्पेशल ना तो वैलेंटाइन डे होता है ना कुछ होता है, हर दिन ही वैसा होता है. एवरी डे कैन बी द सेम एज अ वैलेंटाइन डे, कैन बी स्पेशल. एंड एज शी सेड, इट इज एब्सोल्युटली ट्रू. It we never felt like, you know, we needed to do that. We knew that we were going to marry each other. There was no doubt ever. So once we knew ki everything is going forward, we were just so happy and so, you know, excited to start our life together and start living together. That's organically how things went on. Bhai, aap to aise mujhe pata hai, but when I was talking to Anushka and I thought she might say ki yaar isne propose mein dekha, but she so happily said that it went so organically and that's the exact way I wanted it. Which is unbelievable. क्योंकि पता मुझे अपनी छोरी याद आ गई, मैंने इनके अब्बा हुजूर से पहले इनका हाथ मांगा, उसके बाद फॉर्मेलिटी वाइज मैंने इनको जाके प्रपोज किया. अच्छा, एक दिन परेशान होगी, कहती कि तुमने मेरे डैड से पूछा, मेरे को तो पूछा ही नहीं. तो फिर मैंने फॉर्मेलिटी वाइज इनको ले गया और इनको प्रपोज किया, पर मैंने इनके डैड को पूछा पहले. Yeah, weird things about us. But beautiful bhai, wo wo I think I can say wo bol nahi sakte. Main bhi karunga ek din live, main bhi puchunga. Maaf kar, ruk jao aap. Keh rahe maaf kar de. Acha chaliye, ye aap aakhri sawal. Ha, aapko agar ek din diya jaye, and I know how much hard work you put in. अगर एक दिन दिया जाए कि दोस्त आज जा, जो मर्जी खाना है खा, तेरे को उसके बाद जिम तोड़ने की जरूरत नहीं है, तेरे को मेंटली और फिजिकली कोई टेंशन नहीं आएगा, तू जो मर्जी खाना खा, वन डे पास, क्या खाओगे, कहां से खाओगे, डिटेल वाइज? मैं पहले खाऊंगा, सुबह उठूंगा, अभी जब खाने की बारी हो तो जल्दी उठ जाऊंगा, बहुत जल्दी. बंदा कितना वंचित है खाने से. जल्दी उठ जाऊंगा. कीड़ा अंदर है, दबा के रखा हुआ है, जागने नहीं देते. एग्जैक्टली आई अंडरस्टैंड. और बहुत भयंकर कीड़ा हो, जब उठ जाएगा तो फिर काम खराब हो जाएगा. ठीक है, तो मैं जल्दी उठूंगा सुबह. पहले उठ गए, मैं मैरी बिस्किट आते थे ना, मैरी बिस्किट चाय के साथ. हाँ, चाय के साथ नहीं, चाय मैं पीता नहीं था बचपन में, मैं आपको पुरानी बता रहा हूँ. दूध की मलाई निकालो, बोलो, ठीक है, 10 बिस्किट नीचे, उस पे मलाई लगाओ, 10 उसके ऊपर, उसके सैंडविच बनाओ पहले, ठीक है, फ्रिज में रख दो, फ्रिज में रख दो, प्रिपरेशन रहता है, तभी से उठना है, फ्रिज में रख दो, फ्रिज में रख दिए, वो नाश्ते की पहले उठ के स्वीट डिश बनानी है, उसके बाद दोबारा आराम करना है, उसके बाद जाऊंगा मैं ठेले से छोले भटूरे खाऊंगा. चार होगा, मतलब दो प्लेट हो गए, जो उंगली मार के फुस करने पड़े, वैसे वैसे टाइप के. बगल में वो अचार फ्लैट नहीं आने चाहिए, गाजर का मारनी पड़ेगी. धुआं निकलेगा. गाजर का अचार, लाल मिर्च का अचार और प्याज और वो चटनी, हरी चटनी 12 रुपए मिलते थे हमारे टाइम पे. दो प्लेट खाऊंगा, ठीक है, उसके बाद लस्सी पीऊंगा. कहाँ की लस्सी? वो सदर बाजार वाली अग्रवाल की. ओ हो हो हो, अग्रवाल की लस्सी. वो इतनी बड़ी मलाई की, उसके ऊपर वो होती है. सदर बाजार अग्रवाल की लस्सी भी होगा. उसके बाद जाऊंगा वापस. वो मैं नेहरा जी को हाय बोलते ना, लेकिन नेहरा जी को हाय बोलते जाना. हाँ, वो तो बगल में है, उनको तो मिलते जाऊंगा. उसके बाद 10 बिस्किट खाऊंगा मैरी गोल्ड. अच्छा, जो घर पे रखे हैं बिस्किट के सैंडविच, वो मैं खुद बनाता था बचपन में. ठीक है, वो हो गया. उसके बाद थोड़ा सा आराम देना पड़ेगा पेट को. उसके बाद लंच में बनाए जाएंगे राजमा चावल. लंच में बनाए जाएंगे व्हाइट राइस, प्रॉपर राजमा चावल, प्रॉपर व्हाइट राइस, घी वाले, जीरा डाल के प्रॉपर मसाले वाले राजमा, दो प्लेट भर के वो खाऊंगा. ठीक है, दो प्लेट. उसके बाद शाम को पनीर की पैटियां बनेंगी. अरे बंदा ये भी कर रहा हूँ. अरे नहीं, होट सूखे थे यार, चटके नहीं ले रहा मैं. सुनो, उसके बाद वो दो ब्रेड के उसके पीस के
जो ट्रायंगल वाली होती है ना वो काटते हैं। ओ पैटी या पफ फुलाकर? नहीं नहीं पैटी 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 ब्रेड के अंदर डाल के जो चार बनती है टोस्टर में, हां बन गई, उसको काट के वो हॉट एंड स्वीट सॉस के साथ, मैगी वाली नॉर्मल नहीं हॉट एंड स्वीट वो सॉस के साथ शाम को पैटी चलेगी। उसके बाद रात को दाल मखनी, नान, दाल मखनी गार्लिक नान और क्या और बढ़िया सब्जी कौन सी लगती थी अभी की सिचुएशन बता रहा हूँ मैं, पहले उस टाइम पे जो लगती थी हम बोल नहीं सकते अभी। हाँ उस टाइम पे जाने वाले दिन गए। उसकी क्रेविंग भी नहीं होती है भाई। एक जगह थी पकवान नाम की तिरंगनगर के पास। उन्होंने कहा कि तुम एक सब्जी ऑर्डर कर दो कुछ भी और तुम्हारे नान फ्री। भाई हम फुटबॉलर वहां पहुंच गए, हमने दो तीन सब्जियां मंगाई 5 लोगों ने और इतने नान पेल दिए। उन्होंने बोला भाई कल से बंद ऑफर बंद। मांस मच्छी खाने वाले दिन गए तो वो नहीं बोल सकता मैं। दाल मखनी खाऊंगा, पनीर खुरचन खाऊंगा, गार्लिक नान खाऊंगा, उसके बाद गुलाब जामुन खाऊंगा आइसक्रीम के साथ। ठीक है ये हो गया। उसके बाद सोऊंगा नहीं, घर जाऊंगा वापस। उसके बाद वॉक के लिए निकलेंगे, उसके बाद रेडी से कसाटा आइसक्रीम खाएंगे। अरे वाह थी 7 रंग वाली कसाटा आइसक्रीम। ठीक है वो खत्म हो गई। उसके बाद जाके सॉफ्ट वो खाऊंगा जो मिक्सचर होता है माउथ फ्रेशनर। सॉफ्ट वाला मिक्सचर खाएंगे फिर भी नहीं सोऊंगा। फिर रात को टीवी देखेंगे, फिर टीवी देखते हुए फिर फन फ्लिप्स के पैकेट पे लूंगा, तब खत्म हो गया। क्या बात है यार दोस्त। आई थिंक जो आपने लाइव किया है ये आज, मैं इतना अंदर से थैंक यू बोलना चाहता हूँ कि वो दिन आपकी लाइफ में जल्दी आए। एंड आई नो हाउ स्ट्रिक्ट यू आर, बट आई होप, आई होप विराट कोहली हिमसेल्फ कन्विंसेस विराट कोहली टू टेक दैट ऑफ। आई नो इट्स वेरी डिफिकल्ट बिकॉज़ आई नो योर रिजीम एंड आई नो हाउ स्ट्रिक्ट यू आर, बट फॉर सम रीजन मे बी हैप्पीनेस, मे बी यू थिंक ओके वन डे वो दिन आए, और जब भी आए मेक श्योर यू डॉक्यूमेंटेड वाई, बिकॉज आई विल लव टू सी इट। मतलब उसकी एक दिन की डॉक्यूमेंट्री बनाएंगे हम। ठीक है डन प्लीज। और अगर मैं दिल्ली में हुआ उस टाइम पे, अगर आप दिल्ली में खा रहे हो मैं जरूर आऊंगा। ठीक है नो प्रॉब्लम। ठीक नो प्रॉब्लम डन। एंड विराट ऑन दैट नोट आई वांट टू से समथिंग टू यू दैट यू माय फ्रेंड आर एन अमेजिंग पर्सन। मैं दिल से बोल रहा हूं चीज, एंड आई हैव नॉट सेड दिस टू यू बिफोर, बट अपार्ट फ्रॉम बीइंग हूएवर यू आर एंड द होल कंट्री लव्स यू एंड व्हाटएवर यू हैव अचीव्ड, यू आर जेन्युइनली अ गुड पर्सन भाई। And I wish you all the very best for everything that you do in your life. Thank you, Skip. I would also like to say that I didn't know you before. और जब आप जानते नहीं हो किसी को तो एक perception तो मैं मानता नहीं create करने में, लेकिन एक खुलने की hesitation होती है कि यार I don't know कि कैसे बंदा receive करेगा. But the way we have hit it off, the way we have you know become such good friends, I'm actually really grateful that I got to know you personally. And thanks for the friendship that's going to last forever. Cheers to that. For sure in my heart. So thank you for calling me. I hope people loved it. मैं तो comment देख रहा हूँ, सिर्फ वो आंसू निकलने वाले smiley आ रहे हैं। I know ये समझ लो कि अभी censored version है। अभी सामने सुन लोगे तो बकियां चढ़ जाएंगी हंसते हंसते। ये ना तो पता ही कुछ नहीं हो रहा है। मैंने मेरी बीवी कहती जिस तरह तुम मैसेज करते हो ना उसे गल नहीं करना, और गलती से भी कुछ गंदा नहीं बोल रहा इंस्टाग्राम में, कहती रिपीट कर ले रिपीट कर ले। कनेक्शन आप जाना जैसे शुरू हो गया। Hey Virat, thank you so much. All the very best. Pleasure. Many regards to Anushka for being a sport, and you too and the whole family stay safe here. Thank you very much. Give our regards to Sonam as well, and you guys take care. I will do that. Cheers. एक लास्ट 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 आप फैंस को कुछ बोल दो यार, मुझे गाली देंगे। अपने फैंस को कुछ बोल दो। फैंस तो दोनों के ही आए हुए हैं। आई होप कि जो फुटबॉल फैंस हैं दे एंजॉयड द कन्वर्सेशन, आई होप जो क्रिकेट फैंस हैं दे एंजॉयड द इंटरेक्शन, एंड द लेसन फॉर अस ऑन अ डेली बेसिस लिविंग यू नो द लाइव्स दैट वी लिव इन आवर प्रोफेशंस एनीथिंग दैट वी डू, आई विल ओनली से वन थिंग कि खुल के जियो, एंजॉय व्हाट यू सी, things that you watch, things that you listen, enjoy it with an open mind and just see good in everything and everyone. That's all, and I hope you all loved it.
because we had a ball talking to each other and the truth is again sometime. Cheers, Virat. Thanks a lot. Have a good night. Thanks, Kip. Cheers. Bye.